बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। तो कहते हैं ना, आज सुबह सुबह गुड मॉर्निंग में मैंने चिकन निकाला है और इसको बना रहे हैं जी चिकन वाली, ये टमाटर वाली कढ़ाई। तो नाम इसको जो मर्ज़ी है दे दो, अपनी मर्ज़ी है। चिकन कढ़ाई बना दी है। टमाटर डाल दिए हैं क्योंकि इनका छिलका उतरेगा। और दूसरी साइड पे मैंने चाय रख दी है, बेटे ने लेके जानी है सुबह सुबह लंच में। इधर बन रही है जी चाय, बाकी जो जाएंगे क्लास वगैरह पे उनके लिए सुबह का टाइम हुआ अभी 6 बजे हैं। 6 बजे हमारा काम शुरू। मिक्स करेंगे। क्योंकि हमें जो है ना ये 15 मिनट में कढ़ाई चाहिए। ये 15 मिनट के अंदर अंदर हमने बनानी है, ज़्यादा टाइम हमें नहीं इसमें चाहिए। ये झटपट वाली हांडी बना रही हूँ। चाय को उबाली आ गई है, ये देखो। इसमें डालेंगे जो दूध, बिस्मिल्लाह। क्योंकि कुछ सुबह चाय पीते हैं और कुछ चाय नहीं पीते, तो जो पीते हैं उनके लिए बन गई है। बस सुबह उठे ना तो यही काम होता है। तो फिर इसमें मैं ना 2 हरी मिर्चें भी डालूँगी। अभी से, क्योंकि ये भी अच्छे से गल गई ये वाली है ना, तो ये इनका ना ऊपर वाला छिलका जो होता है ना बड़ा सख्त होता है। इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डालती हूँ। इसमें मैं बिल्कुल भी प्याज नहीं डाल दी। ये मैं ऐसे वाला लेके आई थी लहसुन, ये तकरीबन फ्रेश ही कटा हुआ नहीं है, ये छोटा छोटा चॉप हो जाएगा। मैं फ्रेश भी लाती हूँ और ये भी ले आती हूँ कि इमरजेंसी के लिए इसमें प्याज बिल्कुल नहीं जाएंगे। ये सिर्फ आज टमाटरों के अंदर ही हांडी हमारी बनेगी इंशाल्लाह।
देखो टमाटरों का छिलका उतरना शुरू हो गया। इसको चमचे से निकाल लो। ऐसे करके ये सारा इसका छिलका उतारेंगे। वीडियो बंद है करो तेरे वास्ते रोटी लेके जाएंगे। करो चाय में चीनी डाल लेते हैं क्योंकि उसमें पानी आने वाली है और डब्बे में चीनी लेना खत्म करने के बच्चे भी ना हम ऑलरेडी निकाल लिए इसके अंदर दोबारा से बने में इस्तेमाल करनी है बस। और मेरे लिए तो लगता चाहिए अच्छे से हमें गोश्त मिलाना भी है। साथ जी रोटियां बनाएंगे। बिस्मिल्लाह। तीन पतली पतली चपातियाँ होंगी साथ। आटा निकालो थोड़ा सा होता है। रोटी की पहली सलवट होगी। चिकन देखिए एक के ऊपर छिलका रह गया था, इसको भी उतार में इसका छिलका भी रह गया। उतार के फिर भी छिलके ऐसे छुपे पड़े अच्छे से
अब इसमें ना नमक मिर्च डाल दूँ और मैं रोटी को क्या इधर तो मुझे याद ही नहीं रहा। चलो जी नमक मिर्च डाल लेते हैं जी। मैंने सब काली मिर्चें, नमक, मेथी और ज़ीरा, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, पिसा हुआ गर्म मसाला सब कुछ डाल दिए। तो टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं, छिलका उतार लिया। तो इसको ना अब थोड़ा हल्की आंच पे पकाएंगे, फिर आग तेज़ करेंगे, इसका पानी खुश्क करेंगे और हमारी माशाल्लाह से हांडी तैयार हो जाएगी। ठीक है जी। तो इधर मैं रोटी बना रही हूँ, मेरी एक रोटी बन गई है। तो दो रोटियाँ और बनाती हूँ। जब इसमें नमक मिर्ची डालना शुरू कर दी थी तो फिर रोटी स्लो हो गई है, नहीं तो अभी तक मेरी तीनों रोटियाँ बन जानी थी। ये दूसरी रोटी भी बनाते हैं, फिर आपसे ना हांडी की फाइनल लुक चेक कराएंगे इंशाल्लाह। ये जी हमारी कढ़ाई की फाइनल लुक। इतनी ज़बरदस्त है। अब इसमें ना एक चीज़ की कमी है क्या कि अभी धनिया नहीं डाला। अभी मैं इसको धनिया डालती हूँ, फिर आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये जी हमारा धनिया आ गया। सालन की ना लुक चाहिए। बिल्कुल फ्रेश, ताज़ी, मज़ेदार सी। आप भी बनाएं 15 मिनट में चिकन कढ़ाई कह लें तो टमाटरों वाली बगैर ओनियन के, और बहुत मज़ेदार। मैंने पहले तो इसको वाइट कढ़ाई बनाने लगी थी, फिर मैं नहीं चलो ये ना वो बेटा इतना थोड़ा वो उसको जो चीज़ अच्छी देखने में अच्छी लगती है वो फिर खाता है। वाइट ऐसी वाइट सी लगती है तो फिर उसको इतना मज़ा नहीं देती। ठीक है जी। तो जज़ाकल्लाह खैर, अपनी दुआ में रखी याद। हमें दे इजाज़त, किसी नई आंटी के साथ फिर हाजिर होंगे। तो अभी तो नाश्ते शुरू हैं जी, नाश्ते बना रहे हैं और ये मैं उसका लंच पैक करूँगी क्योंकि उसने साथ लेके जाना है। तो अपनी दुआओं में रखें याद। नेक्स्ट हांडी के साथ शाम के टाइम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।